जॉय और मिनी घर के अंदर खेल रहे थे क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी। जॉय, मिनी, आज तुम दोनों को घर के अंदर ही खेलना होगा। मैं तुम दोनों के लिए नाश्ता तैयार करके लाती हूँ। माँ ने उनके लिए स्वादिष्ट सैंडविच और केक बनाया, पीने के लिए ठंडा ठंडा जूस और मीठे तरबूज के टुकड़े भी मेज पर सजाए। बच्चों ने खेलने के लिए बोर्ड गेम और एक जिक्सॉ पजल निकाले ही थे कि अचानक एक छोटा तोता खिड़की पर आकर बैठ गया। उसके पंख गीले होने के कारण वो बहुत अस्त व्यस्त लग रहा था। तोते ने उछलते हुए कहा, मैं भी खेलूंगा, मैं भी खेलूंगा। जॉय और मिनी आवाज सुनकर चौंक गए। उन्होंने ऊपर देखा तो खिड़की पर एक तोता बैठा हुआ था। एक बोलने वाला तोता? इसे डराकर भगाना नहीं चाहिए मिनी। चुपचाप और स्थिर रहो, ठीक है? तभी माँ ने दोनों को खाने के लिए बुलाया। बच्चों, जल्दी आओ, नाश्ता तैयार है। मिन्नी बहुत धीरे से गई और माँ द्वारा दिए गए खाने से भरी एक ट्रे लेकर वापस आ गई। बच्चे धीरे धीरे खाने लगे। फिर उन्होंने फर्श पर कुछ खाने के टुकड़े तोते के लिए भी रख दिए। मीठू, आओ तुम भी खा लो, तुम्हें भी तो भूख लगी होगी ना? तोते को जैसे अपना नाम पहचान में आ गया। उसने अपना सिर एक तरफ झुकाया और उन्हें देखने लगा। मीठू खिड़की से नीचे कूदा और टुकड़ों के पास आ गया और उसने उन्हें चोंच से चुगना शुरू किया। जॉय और मिन्नी उसे देखते रहे और हर बार जब वो खा लेता वे और टुकड़े डाल देते। जल्द ही मीठू समझ गया कि ये दोनों बच्चे उसे नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। जब बारिश रुक गई तो मीठू खिड़की से उड़कर बाहर चला गया। जॉय और मिन्नी खिड़की तक दौड़े और बोले, बाय बाय मीठू, कल फिर से आना। अगले दिन मीठू फिर आया और बच्चों ने उसे फिर से खाने के टुकड़े दिए। एक दिन खाना खाने के बाद मीठू उड़कर नहीं गया, वो अलमारी पर जाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद बच्चों ने देखा कि मीठू ने अपना सिर पंख के नीचे छिपा लिया है और वो सो गया है। चलो बच्चों, अब तुम दोनों भी सो जाओ, बहुत रात हो गई है। माँ ने बच्चों से भी कहा। अगली सुबह जॉय और मिन्नी ये देखकर हैरान रह गए कि मीठू उनके बिस्तर के पास बैठा हुआ कह रहा था, जल्दी उठो, जल्दी उठो, सुबह हो गई है। बच्चे जहाँ जहाँ जाते मीठू उनके पीछे पीछे जाता। वे और भी हैरान हो गए जब मीठू उनके साथ उड़ता हुआ नाश्ते की मेज पर आकर बैठ गया। मीठू तुम लोगों का बहुत अच्छा दोस्त बन गया है बच्चों, और अब इसे एक घर मिल गया है। मीठू घर, मीठू घर। अब जब भी जॉय और मिनी उदास होते, मीठू मजेदार आवाज निकालकर उन्हें हंसा देता। कभी वो माँ के साथ बैठकर उन्हें खूब हंसाता था। मीठू अब सिर्फ एक तोता नहीं था, वो बच्चों का सच्चा दोस्त बन गया था। कुछ दिनों बाद मीठू की तबीयत खराब होने लगी। जॉय और मिन्नी बहुत परेशान हो गए। मीठू, तुम्हें क्या हो गया है? तुम इतने उदास क्यों हो? तुम उड़ क्यों नहीं पा रहे हो? उन्होंने उसे गर्म जगह पर रखा, समय पर खाना पानी दिया और उसका ध्यान रखा। कुछ ही दिनों में मीठू फिर से ठीक हो गया और खुशी से बोला, धन्यवाद बच्चों। इस तरह बच्चों ने समझा कि दया और देखभाल से ही सच्ची खुशी मिलती है।